लोग कहते हैं वक्त सब कुछ ठीक कर देता है, पर अगर ऐसा होता तो कुछ यादें अब भी सीने में भारी क्यों लगती हैं? कुछ नाम आज भी सुनकर दिल तेज क्यों धड़कता है? कुछ लम्हे आज भी आंखों को नम क्यों कर देते हैं? शायद वक्त घाव भरने का सिर्फ दिखावा करता है, पर असल में वो बस हमें दर्द सहने की आदत डाल देता है। जख्म तो वही रहते हैं, बस उन्हें छूने की हिम्मत अब नहीं होती। हम आगे बढ़ते हैं, मुस्कुराते हैं, जिंदगी जीते हैं, पर कुछ एहसास हमेशा अधूरे ही रह जाते हैं। शायद वक्त मरहम नहीं, बस एक परत है जो दर्द को ढक तो सकती है, मगर उसे मिटा नहीं सकती।